इन्हें हिंदी में दोड़ने के जूते कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में रणिंग शूज कहते हैं इन्हें हिंदी में चटने के जूते कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में क्लिम्बिंग शूज कहते हैं इन्हें हिंदी में ओल्ड स्कूल कहते हैं और इन्हें इंगलिस में भी ओल्ड स्कूल ही कहते हैं इन्हें हिंदी में मौक स्ट्रेप्स कहते हैं और इन्हें इंगलिस में भी मौक स्ट्रेप्स ही कहते हैं इन्हें हिंदी में लोफर कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी लोफर ही कहते हैं इन्हें हिंदी में बोट कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी बोट ही कहते हैं इन्हें हिंदी में व्यापारी जूते कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में बिजनस सूज कहते हैं इन्हें हिंदी में बूट्स कहते हैं वो इन्हें इंग्लिस में भी बूट्स ही कहते हैं इन्हें हिंदी में लेश्ट बूटीज कहते हैं वो इन्हें इंग्लिस में भी लेश्ट बूटीज ही कहते हैं इन्हें हिंदी में स्नीकर्स कहते है और इन्हें इंग्लिस में भी स्नीकर्स ही कहते है इन्हें हिंदी में डर्बी जूते कहते है और इन्हें इंग्लिस में डर्बी शूर्स कहते है इन्हें हिंदी में कावबोई बूट्स कहते है और इन्हें इंग्लिस में भी कावबोई बूट्स ही कहते है इन्हें हिंदी में लंबी पैदल यात्रा के जूते कहते है और इन्हें इंग्लिस में हिकिंग बूट्स कहते है इन्हें हिंदी में flip-flop कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी flip-flop ही कहते हैं इन्हें हिंदी में roller skates कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी roller skates ही कहते हैं इन्हें हिंदी में kitten hills कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी kitten hills ही कहते हैं इन्हें हिंदी में कौन हिल्स कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी कौन हिल्स ही कहते हैं इन्हें हिंदी में हाई हिल्स कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी हाई हिल्स ही कहते हैं इन्हें हिंदी में स्कार्पिन हिल्स कहते हैं वो इन्हें इंग्लिस में भी स्कार्पिन हिल्स ही कहते हैं इन्हें हिंदी में लीटा कहते हैं वो इन्हें इंग्लिस में भी लीटा ही कहते हैं इन्हें हिंदी में वैटजिस कहते हैं और इन्हें इंग्लिस में भी वेट जी सी कहते हैं इन्हें हिंदी में गुटने तक उचे जूते कहते हैं वो इन्हें इंग्लिस में नी हाई बूट्स कहते हैं